फैक्ट नंबर 1, क्या आप जानते हैं पिग्मी मैमोसेट इस दुनिया का सबसे छोटा बंदर है जो अमेज़न के जंगलों में पाया जाता है। बता दें इसका वजन सिर्फ 100 ग्राम ही होता है। फैक्ट नंबर 2, ऑस्ट्रेलिया में हर साल लोग सांपों से ज्यादा मधुमक्खियों के काटे जाने से मारे जाते हैं। फैक्ट नंबर 3, क्या आप जानते हैं बनारस विश्व का सबसे पुराना और लगातार आगे बढ़ने वाला शहर है। फैक्ट नंबर 4, चाइना का फेरी ब्रिज इस दुनिया का सबसे बड़ा नेचुरल ब्रिज है, मतलब एक ऐसा पुल जो खुद ब खुद बना है। और फैक्ट ये है कि इसके बारे में आज तक किसी को भी नहीं पता था, पर अचानक से एक बार इसे गूगल मैप पे ऑब्जर्व किया गया। ऐसे ही और फैक्ट वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।